सो एक वेलकम बैक टू द पैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज आए हमारे पास 75 इंच का टीवी। देख सकते हैं कितना बड़ा है, मैं वीडियो में भी कवर नहीं कर सकता हूँ। देख सकते हैं टेक्नीशियन का हाइट का टीवी है। इसमें डिस्प्ले का प्रॉब्लम है, अभी रिपेयर करने के लिए जा रहे हैं। EMI का टीवी है, 75 इंच का टीवी है। इसको ये टीवी इतना बड़ा हम टेबल पे भी नहीं ले सकते, रिस्क है, और हमारा टेबल भी इतना बड़ा नहीं है, तो हम इसको खड़े खड़े खोल रहे हैं। इसका मॉडल नंबर आपको दिखाता हूँ। इसमें डबल इमेज की पिक्चर है और कभी कभी पिक्चर भी नहीं आती है, तो इसको आज रिपेयर करने वाले हैं। सो गाइस देख सकते हैं इसमें भी टैप कर रहे हैं, बैकलाइट आ रही है लेकिन पिक्चर नहीं आ रही है। देख सकते हैं बैकलाइट आ रही है लेकिन पिक्चर नहीं आ रहा है, तो इसको हम रिपेयर करने वाले हैं। गाइस सबसे पहले ये टीवी कंपनी में गया था, लेकिन कंपनी वाले ने डिस्प्ले रिपेयर नहीं कर पाए थे। डायरेक्ट डिस्प्ले का प्राइस बोले थे 1,25,000 के आसपास। अभी हम इसको रिपेयर करने वाले हैं। ये ऑलरेडी एक दो जगह पे और जाके आया, लेकिन कोई कर नहीं पाया। देखते हैं हमसे होता है कि नहीं। पावर सप्लाई इन्वर्टर बोर्ड इसका है, ये मदर बोर्ड है। अभी इसका देखते हैं पैनल रिपेयर करने के लिए। सो गाइस अभी हमने इसको रिपेयर कर दिए हैं। इसका डिस्प्ले प्रॉब्लम था, आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं डिस्प्ले इसका आ गया एकदम प्रॉपर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।